एक चरवाहा अपने बकरों को चराने गया होता है। अचानक एक पेड़ से गिरकर उसके हाथ में एक घायल पंछी आ जाता है। वह उसे घर ले जाकर अपने आंगन में छोड़ देता है। अगले दिन पंछी बहुत बड़ा और रंग बिरंगा हो जाता है। चरवाहा बहुत खुश होता है। कुछ दिनों बाद गांव में बर्फीला तूफान आता है। सब ठंड से मरने लगते हैं। चरवाहा पंछी से मदद मांगता है। तभी पंछी बहुत बड़ा हो जाता है और अपने पंखों से सब गांव वालों को ढककर गर्मी दे देता है। सबकी जान बच जाती है। बर्फ पिघल जाती है। सारे गांव वाले खुश हो जाते हैं। लेकिन पंछी रोने लगता है क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।